Good morning, students. Welcome to AR Tutorials. In my previous class, I have already discussed the biography of W.B. Yeats and his famous poems, The Second Coming and Selling to Byzantium. Today, I'm going to discuss important MCQs. Let's discuss. W.B. Yeats was a Anglo-Irish poet, Anglo-Indian poet, Anglo-Roman poet, and none of the above. The correct option is A, Anglo-Irish poet. Question number 2. When and where W.B. Yeats was born? So the correct option is A, 13th Jan 1865 in Sandymount, Dublin, Ireland. Question number 3. The symbols used by W.B. Yeats are difficult to understand because we all know that W.B. Yeats was a great symbolist poet and his symbolism was derived from obscure Irish mythologies. So the correct option is A. Now move to the question number 4. Is Yeats primarily a symbolist, imaginist, satirist and idealist? As I told you earlier, he was basically a symbolist. So the correct option is A. Question number 5. Which poem of W.B. Yeats provide the title for the book by Chinua Achebe? The options are The Second Coming, Selling to Byzantium, Easter 1916 and none of the above. The correct option is The Second Coming. Second Coming was the most quoted poem of W.B. Yeats. It was written in the year 1919, first published in Dial in November 1920, and it was included in his poetic collection Michael Robards and the Dance in 1921. इस पोयम की एक लाइन है थिंग्स फॉल अपार्ट. उसका टाइटल जो है यूज किया है चिनुआ अचुबे ने अपनी फर्स्ट नॉवल में. एक्चुअली चिनुआ अचुबे जो है ही वॉज अ नाइजीरियन नॉवलिस्ट पोएट क्रिटिक हु इज रिगार्डेड एज द डोमिनेंट फिगर ऑफ मॉडर्न अफ्रीकन लिटरेचर. हिज फर्स्ट नॉवल एंड हिज मैग्नम ओपस जिसका नाम Things Fall Apart tha, occupies a pivotal place in African literature and remains the most widely studied, translated, read in African novel. Aur ye novel jo hai aayi thi 1958. Yeats became a keen worker in renaissance of Irish theatre, modern theatre, collective theatre and none of the ever. So, the correct option is A, Irish Theatre. Yeats was a member of Irish Senate, Irish Theatre, Modern Theatre and none. So, the Yeats was a member of Irish Senate. Yeats and Lady Gregory collaborated on Abbey Theatre, Modern Theatre, British Theatre and none of the ever. So, the correct option is AB Theatre. So, AB Theatre बहुत ही important है and he established, W.B. Yeats has established AB Theatre. AB Theatre is also known as National Theatre of Ireland and it was established in the year 1904, 27th December 1904. और इसमें जो है कुछ उनके friends थे जिनका नाम Lady Gregory था और Isabel Augustus था. उनके साथ मिल करके जो है उन्होंने Abbey Theatre को establish किया था. Why he has established Abbey Theatre? उसको establish करने के पीछे सबसे बड़ा reason ये था कि वो Irish literature, Irish poetry और Irish drama को जो है encourage करना चाहते थे. Actually वो Ireland को जो है एक uncorrupted audience और uncorrupted और imaginative audience से भरा हुआ देखना चाहते थे. So because of this reason he established Abbey Theatre. Yeats married at the age of 52, 32, 42 and 62.
वेरी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, ईट्स का जो है जितना इम्पॉर्टेंट उनका प्रोफेशनल लाइफ है उतना ही इम्पॉर्टेंट उनका पर्सनल लाइफ भी है। ईट्स की जो गर्लफ्रेंड थी जिससे वो प्यार करते थे जिनका नाम मॉडगॉन था, इससे उनका अफेयर चला। उन्होंने उसे 4 बार प्रपोज किया मैरिज के लिए, बट शी हैज़ रिजेक्टेड हर प्रपोजल। और उसके बाद उन्होंने एट द एज ऑफ 52 में उन्होंने जो है जॉर्जी हाइड ली से शादी की थी, और उस वक्त उनकी उम्र जो है सिर्फ 25 साल थी। यानी कि जॉर्जी हाइड ली की उम्र 25 साल थी और इनकी उम्र जो है 52 ईयर्स थी, और ये जो है बहुत ही सक्सेसफुल मैरिज रही है। तो द करेक्ट ऑप्शन इज ए। Yeats was widely recognized by 1925 as a great dramatist, as a great poet, as a great moralist, and none of the above. So the correct option is B, as a great poet. Which historical events do most critics believe that the poem Second Coming especially refer to? सेकेंड कमिंग जो है 1919 में लिखी गई थी जस्ट आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स थे जैसे आयरिश वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जस्ट होने ही वाला था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, बोलशेविक रेवोल्यूशन। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिन्होंने उनको इन्फ्लुएंस किया सेकेंड कमिंग लिखने के लिए। लेकिन जो बहुत सारे क्रिटिक्स ऐसा मानते हैं कि जो बोलशेविक रेवोल्यूशन है जो कि 1917 में हुआ था, उन्होंने उन्हें सबसे ज़्यादा इनक्रेज किया, सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया लिखने के लिए सेकेंड कमिंग। सो द करेक्ट ऑप्शन इज सी। व्हाट काइंड ऑफ शेप डज द वर्ड जायर रिफर टू इन द पोएम सेकेंड कमिंग? एंड द करेक्ट ऑप्शन इज सर्कुलर। जायर जो है उनका बहुत ही फेमस वर्ड है। इनको इस वर्ड को जो है उन्होंने सेलिंग टू बाइजेंशियम और सेकेंड कमिंग दोनों में ही यूज किया है। व्हाट लैंग्वेज इज द वर्ड स्पिरिटस मुंडी रिफर्स टू? सो दिस रिफर्स टू लैटिन। ये जो वर्ड है स्पिरिटस मुंडी, ये जो है आया है कहाँ से? लैटिन से आया है। क्वेश्चन नंबर 14, विच बुक ऑफ बाइबल द टर्म सेकेंड कमिंग ओरिजिनेटेड फ्रॉम? सेकेंड कमिंग जो है वो बाइबल की जो बुक है द बुक ऑफ रेवोल्यूशन इन द न्यू टेस्टामेंट से लिया गया है, ठीक है, ये जो है, और यहाँ से उसका टाइटल जो है उन्होंने ड्राइव किया है। What poetic form the second coming based on? तो इसका जो है poetic form है वो iambic pentameter है। Actually इसको जो है second coming को जो है blank verse में लिखा गया है and it is divided into two stanzas। पहले stanzas में जो है वो 8 lines हैं और दूसरे stanza में जो है वो 14 line है। Total जो है 22 lines इस poem में है। ये poem जो है blank verse में लिखी गई है। Blank verse क्या होता है? Verse without rhyme, especially that which use iambic pentameter. So the correct option is D. Question number 16. Yeats detailed his philosophy about Jaya in which volume of his work? So the correct option is ए, द विजन। जो वर्ड है द जायर, उसकी फिलॉसफी उन्होंने कहाँ से ली है? विजन से। विजन जो है उनका एक फिलोसफिकल वर्क है जो उन्होंने अपनी वाइफ के साथ मिलकर के लिखा था। क्वेश्चन नंबर 17, व्हाट डज द फ्रेज सेकंड कमिंग रिफर टू इन द बाइबल? सो द करेक्ट ऑप्शन इज द सेकंड कम, द सेकंड अपीयरेंस ऑफ जीसस क्राइस्ट। एक्चुअली बाइबल जो है उस बाइबल की जो बुक ऑफ रेवोल्यूशन जो है, बुक ऑफ रिविलेशन में कहा गया है कि जब इस पूरी दुनिया में जब बहुत ज़्यादा अंधकार हो जाएगा, बुराई हो जाएगी, तो उस बुराई को मिटाने के लिए जीसस क्राइस्ट आएंगे और जो अच्छे लोग हैं उनको सेव करेंगे। तो यहाँ पर जो है ये जो टर्म है सेकेंड कमिंग, वहीं से लिया गया है जिसका मतलब होता है इनकारनेशन ऑफ जीसस क्राइस्ट या फिर द सेकेंड अपियरेंस ऑफ जीसस क्राइस्ट, जो कि लिया गया है द बुक ऑफ रेवोल्यूशन इन न्यू टेस्टामेंट से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 18, व्हाट इज नॉट द मैसेज ऑफ द पोयम द सेकंड कमिंग? द वर्ल्ड इज इन ट्रबल, ऑब्वियसली ये है, समथिंग इज कमिंग, कुछ आने वाला है, ऑब्वियसली इसकी बात की गई है सेकंड पैराग्राफ में। क्राइस्ट विल कम एंड सेव अस,
द वर्ल्ड इज बिकम डिटैच फ्रॉम द ट्रेडिशन, ये भी है। इसमें जो है जैसा कि मैंने आपको बताया कि बुक ऑफ रेवलेशन में कहा गया है कि जब दुनिया में बहुत ज़्यादा बुराई फैल जाएगी तो जीसस क्राइस्ट आएंगे और जो अच्छे लोग हैं उनको सेव कर लेंगे, पर ये जो पोएम है सेकेंड कमिंग वो हमें ऐसा कोई भी सोलेस नहीं देती है, कोई भी कम्फर्ट नहीं देती है। इसमें ये बताया जा रहा है कि जीसस क्राइस्ट की जगह पर जो है एक स्फिंक्स नाम का क्रिएचर आने वाला है जो कि क्रिश्चियन ट्रेडिशन से बिल्कुल ही क्या है, अपोजिट है। क्वेश्चन नंबर 19, द डार्कनेस ड्रॉप मींस इन द पोएम सेकंड कमिंग। तो डार्कनेस ड्रॉप का क्या मतलब है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज द विजन एंड्स। सेकेंड पैराग्राफ में जो है पोएट एक स्फिंक्स का जो है विजन देखते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा खूंखार है, जो कि क्रिश्चियन ट्रेडिशन से बिल्कुल ही क्या है, अलग है, और उसको देख करके वो बिल्कुल ही ज्यादा डर जाते हैं। और वहीं पर जो है ये वर्ड आया है द डार्कनेस ड्रॉप, जिसका मतलब होता है कि वो जो विजन वो देख रहे थे स्फिंक्स का, वो मतलब उनकी आंखों से चला जाता है और वो रियलिटी में आ जाते हैं। What does the world blank and pitiless as the sun refer to? तो इसका आंसर है द स्फिंक्स गेज। यहाँ पर जो है जो स्फिंक्स की जो आंखें हैं उसको क्या कहा जा रहा है, ब्लैंक एंड पिटिलेस एज द सन। यहाँ पर डेजर्ट की बात की जा रही है, जिस तरीके से रेगिस्तान में जो है जो सन होता है वो बिल्कुल ही पिटिलेस होता है, वो किसी पर रहम नहीं दिखाता, किसी पर दया नहीं करता, ठीक उसी तरीके से ये स्फिंक्स के बारे में कहा जा रहा है कि उसकी भी आंखें जो है वो बिल्कुल ही ब्लैंक है और पिटिलेस है, किसकी तरह, सन की तरह। ओके, क्वेश्चन नंबर 21, 20th सेंचुरी ऑफ स्टोनी स्लीप रिफर्स टू। सो द करेक्ट ऑप्शन इज द नियरली 20th सेंचुरी सिंस द क्राइस्ट फर्स्ट कमिंग। ये जो है प्रेजेंट टाइम, जिस वक्त जो है ये पोएम जो है लिखा गया, मतलब या जो है ये जिस पोएम, इस पोएम के लिखने के बारे में जो पोएट इमेजिन कर रहा था उससे 2000 वर्ष पहले जब जीसस क्राइस्ट पहली बार आए थे, तो वहाँ पर जो है पोएम के सेकंड स्टैंजा में जो है ये लाइन आई है 20th सेंचुरी ऑफ स्टोनी स्लीप, यानी कि 2000 वर्षों से जो ये जो वर्ल्ड है जो चैन सुकून की नींद जो है वो क्या कर रही है, सो रही है, जो आराम से सो रही है, वो क्या करने वाला है, अब ख़त्म होने वाला। और इसको ख़त्म कौन करने वाला है, स्फिंक्स आकर के ख़त्म करने वाला है। When Yeats got Nobel Prize for Literature, उनको 1923 में जो है लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज मिला था। क्वेश्चन नंबर 23, Yeats was most interested in which school of thought? तो इसमें जो है आंसर होगा ए, दैट इज ऑकल्टिज्म। ऑकल्टिज्म का मतलब होता है मिस्टिकल, सुपरनैचुरल और मैजिकल पावर, प्रैक्टिसेस और फेनोमेना। क्वेश्चन नंबर 24, What perspective is the poem written for? So इसका करेक्ट ऑप्शन जो है ए, फर्स्ट पर्सन। पोएट जो है अपने मतलब अपने विजन्स को बताता है, अपनी सोच को बताता है, वो जो फील कर रहा है उसको लिखता है, तो पोएम जो है वो फर्स्ट पर्सन नरेटिव है। Which is not an example of Yeats' prophecies in the second coming True in 20th century? क्वेश्चन को बहुत ही गौर से सुनिएगा। Which is not की बात करें, which is not an example of Yeats' prophecies in second coming true in 20th century? कौन सी चीज जो है 20th century में true नहीं होगी? डिक्रीज इन द चर्च गोइंग, ऑब्वियसली लोग जो है वो क्या हो चुके हैं, रिलीजन से दूर जा चुके हैं। द इन्वेंशन ऑफ एटम बम्स, ऑब्वियसली दिस इज ट्रू, क्योंकि जो इतने सारे वॉर्स हो रहे हैं, होलोकास्ट, ये भी है। तो किस चीज की बात नहीं की जा रही है, तो यहाँ पर जो है करेक्ट ऑप्शन है सी, द एनवायरमेंट मूवमेंट। क्वेश्चन नंबर 26, इन द पोएम सेकेंड कमिंग विच सिटी इज द बीस्ट अप्रोचिंग? So the correct option is B, Bethlehem. तो वो जो बीस्ट है वो कहाँ जन्म लेने वाला है, बैथलहम पे, वहीं पर जहां पर जो है जीसस क्राइस्ट का जो है जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर 27, विच इज नॉट द वर्ड दैट कैरेक्टराइज सेकेंड कमिंग। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, विच इज नॉट की बात कर रही है, कौन सी ऐसी बात है जो कि सेकेंड कमिंग में नहीं है? डिस्ट्रक्शन ऑब्वियसली इसकी बात की जा रही है, क्योस की बात की जा रही है, पॉसिबिलिटी की बात की जा रही है, लेकिन जिस चीज की बात नहीं की जा रही है दैट इज साइलेंट। सो द करेक्ट ऑप्शन इज बी।
Question number 28. What does the Sphinx and the desert bird most likely not represent? जो डेजर्ट है और जो डेजर्ट बर्ड है और स्फिंक्स जो है वो किस चीज को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं? नॉट द एंटी क्राइस्ट, ऑब्वियसली ये जो है डेथ को सिंबलाइज करते हैं, इविल को सिंबलाइज करते हैं, एंटी क्राइस्ट को सिंबलाइज करते हैं. द डिलीवरेंस ऑफ रिडल एंड क्लू, ऑब्वियसली ये भी बात है. द प्राइमल और द क्रिएटिव फोर्स, ऑब्वियसली ये जो है किस चीज को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, दैट इज नू एंड हिज आर्क. नू जो है वो क्रिश्चियन माइथोलॉजी में एक जो है प्रॉफिट है, एंड इवन इन मुस्लिम माइथोलॉजी. What does the center cannot hold mean? Center क्या hold नहीं कर पा रहा है? Poem की first stanza की line है, turning in the widening gyre, the center cannot hold the turning and turning in a widening gyre, the falcon cannot control the falconer. तो ये जो है इसकी third line है. What does the center cannot hold? इसका क्या meaning होता है? So the correct option is world core values and meaning are fallen. वे जो है यहाँ पे बताते हैं कि जो traditional values हैं, जो religious values हैं, वो क्या कर रहे हैं? Fall कर रहे हैं. Question number 30. Which of these statements is implies in the second coming? So the correct option is C. The second coming could be liberating and positive as well as dangerous. जो second coming है वो positive भी हो सकता है और dangerous भी हो सकता है. So हमने जो है second coming के सारे MCQs को finish कर दिया है. Now we come to the selling to Byzantium. In which year Selling to Byzantium was published? तो Selling to Byzantium जो है वो 1928 में पब्लिश हुआ था. In which collection of poems Selling to Byzantium was published? तो Selling to Byzantium को जो है वो 1928 में जो है द टावर में पब्लिश किया गया था. ओके, और टावर जो है उनका सबसे ज्यादा मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पोएटिक कलेक्शन था, जिससे उनको बहुत ही ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली थी. ओके, एट व्हाट एज ही रोट दिस पोएम सेलिंग टू बाइजेंशियम? इसको जो है उन्होंने 60s में लिखा था, यानी कि मतलब इसमें या 61 या 62 के आसपास जो है इस पोएम को उन्होंने लिखा था. और ये इस पोएम में जो है ही एक्सप्रेसेस द एंजाइटी ऑफ हिज ओल्ड एज एंड हाउ ही निगोशिएटेड विद दीज एंजाइटीज, इसके बारे में वो बताते हैं. Question number 34. In which year Selling to Byzantium was written? तो इसको जो है वो 1926 में लिखा गया, 1928 में जो है इसको पब्लिश किया गया द टावर में. What is the form of the poem? पोएम जो है का फॉर्म क्या है? तो पोएम को जो है ओटावा राइमा में लिखा गया है. इसमें चार स्टैंजा है, 32 लाइन्स है, और हर चार स्टैंजा में जो है वो क्या है, 8 लाइन्स है. What is the meter of the poem? Poem जो है वो किस मीटर में लिखी गई है? तो poem जो है वो iambic pentameter में लिखी गई. What does the word mosaic means in Selling to Byzantium? So the correct option is A. Picture or pattern that is made by placing together small colored stone pieces of glasses. Question number 38. Why the poet want to go Byzantium? Poet Byzantium क्यों जाना जाता है? So the correct option is for a spiritual journey. जो उसमें poet है, यानी कि जो speaker है, वो old man है, और ये poem जो है, इस poem में जो है, poet जो old man है, वो Ireland में रहता है, और उसको ऐसा लगता है कि जो Ireland है, वो बूढ़े लोगों के लिए नहीं है, इसलिए जो है वो उस सिटी को जो है छोड़ करके बाइजेंशियम जाना चाहता है, एक आइडियल सिटी में जाना चाहता है. किसके लिए? फॉर स्पिरिचुअल जर्नी के लिए. व्हाट इज बाइजेंशियम? बाइजेंशियम क्या है? बाइजेंशियम जो है वो एक मिथिकल सिटी है. ओके, तो बाइजेंशियम जो है एक्चुअली एक एंशियंट ग्रीक में जो है एक सिटी था. कब? क्लासिकल एंटीक्विटी में. इसका पुराना नाम जो है
कॉन्स्टेंटिनोपल है, और आज जो है हम उसे किसके लिए जानते हैं, इंस्टैनबुल के नाम से जानते हैं। जिस वक्त इसका नाम जो है बाइजेंटियम था, उस वक्त जो है ये सिटी ऑफ हाई क्रिश्चियनिटी था। सिटी जाना जाता था किसके लिए, आर्ट के लिए जाना जाता था, आर्किटेक्चर के लिए जाना जाता था, और ईड्स के लिए जो है बाइजेंटियम जो है एक आइडियल सिटी है, या फिर एक यूटोपिया है, या फिर हम कह सकते हैं कि एक पैराडाइज है। What is the theme of selling to Byzantium? So the correct option is eternity of life. पोयम जो है इटर्निटी ऑफ लाइफ की बात करती है। इस पोयम में जो है हम मैन वर्सेस इटर्निटी का थीम मिलते हैं, देखने को मिलता है हमें, और ये पोयम जो है दो चीज़ों को बताती है। पहला तो है जो द ट्रांजेंट ऑफ लाइफ, और दूसरा जो है द परमानेंस ऑफ नेचर। क्वेश्चन नंबर 41, द लाइन, अब कौन सी लाइन है, फर्स्ट पैराग्राफ की ही लाइन है। द यंग इन वन अनदर्स आर्म इन द फर्स्ट पैराग्राफ is the best interpreted to mean, so the young in one another's arm, ये किस चीज के बारे में बता रहे हैं। तो यहाँ पर जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी, द रिप्रोडक्शन ऑफ लाइफ के बारे में बताया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 42, इन दिस पोयम द ओल्ड मैन इज कंपेयर टू, ओल्ड मैन को किस चीज से कंपेयर किया गया है। तो ओल्ड मैन को जो है इस पोयम में टैटर्ड कोट से, यानी कि एक फटा पुराना कपड़ा जो कि यूजलेस है, जिसका कोई यूज नहीं है, उससे जो है क्या किया गया है, कंपेयर किया गया है। एट द एंड ऑफ द पोयम सेलिंग टू बाइजेंटियम द पोएट विश टू ट्रांसफॉर्म इनटू विच ऑब्जेक्ट, तो पोएट जो है लास्ट पैराग्राफ में कहते हैं कि वो अपने आप को क्या करना चाहते हैं, गोल्डन बर्ड में जो है वो ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। गोल्ड जो है वो सिम्बलाइज करता है प्यूरिटी को, हेवन को, क्योंकि जो हेवन है मोस्टली द हेवनली pavements are made up of gold. Question number 44. Who would make the poet a golden bird? So the correct option is C, Gratian Goldsmith. Poet चाहते हैं कि जो Gratian Goldsmith है वो क्या करे, उन्हें a golden bird में क्या कर दे, transform कर दे, ताकि जो है वो एक eternal song जो है वो हमेशा गाते रहें। And selling to Byzantium, death is associated with which object? Death किस चीज से, किस object से जो है वो associated है? So the correct option is C, fire. Question number 46. The mackerel means in the poem, mackerel क्या है? Mackerel जो है और salmon, mackerel और salmon की बात की जा रही है। तो मैकरल और सैलमन जो है ये बोथ जो है ये क्या है, एक काइंड ऑफ अ फिश है, जो कि क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन के लिए जो है उस पोयम में दिखाए गए हैं। व्हाई डिड बाइजेंटियम फेमस फॉर, फॉर रिलीजियस एक्टिविटी। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि बाइजेंटियम किस लिए जाना जाता है, मतलब अपने आर्ट के लिए, अपने कल्चर के लिए, और जो है इट वॉज अ प्लेस ऑफ हाई क्रिश्चियनिटी, तो फॉर रिलीजियस एक्टिविटी के लिए जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 48, विच फिगर ऑफ स्पीच इज यूज इन दिस लाइन, अ टैटर्ड कोट अपॉन अ स्टिक। यहाँ पर जो आप देखेंगे कि जो है जो ओल्ड एज है, जो ओल्ड एज जिसमें जो ओल्ड मैन का जो बॉडी है उसको कंपेयर किया जा रहा है किससे, टैटर्ड कोट अपॉन अ स्टिक। तो यहाँ पर क्या यूज किया गया है, मेटाफर, यानी कि कंपैरिजन यूज हो रहा है। ओ सेजेस इन गॉड्स होली फायर, विच फिगर ऑफ स्पीच इज यूज, यहाँ पे क्या किया जा रहा है, डायरेक्ट एड्रेस किया जा रहा है। तो यहाँ पर पोएट ने जो क्या यूज किया है, एपोस्ट्रॉफी का यूज किया है। पर्न इन अ जायर, पर्न इन अ जायर क्या है, तो The correct option is A, spinning bobbin, and the whole line is probably symbolic of the spinning out of one's life. जिस तरीके से आपने बॉबिन को देखा होगा ना, मशीन में जब कपड़े सिलते हैं तो एक बॉबिन होता है जो कि क्या करता है, धागे को जो है गोल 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 लपेटता है। सो उसको ही हम क्या बोलते हैं, burn in a jar. Consume my heart, sick with desire, identify the figure of speech. यहाँ पर जो है ऑक्सीमरोन का यूज किया गया। ऑक्सीमरोन क्या है, ऑक्सीमरोन जो है इज अ फिगर ऑफ स्पीच इन विच एपरेंटली कंट्राडिक्टरी टर्म्स अपीयर्स इन कंजंक्शन, बिल्कुल टू कंट्राडिक्टरी जो है टर्म्स हमें देखने को मिलता है, जैसे सिक एंड डिजायर। हु इज द स्पीकर ऑफ द सेलिंग टू बाइजेंटियम, सो द करेक्ट ऑप्शन इज
एन ओल्ड मैन. इसमें जो स्पीकर है वो ओल्ड मैन है और वो आयरलैंड से कहाँ जाना चाहता है, बाइजेंशियम जाना चाहता है. ये पोएम जो है एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है. विच वट इज द राइमिंग स्कीम ऑफ द पोएम, पोएम का राइमिंग स्कीम क्या है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज बी, ए बी ए बी ए बी सी सी. इस पोएम में जो लास्ट में दो कॉपलेट है. What is monuments of unaging intellect? So, monuments of unaging intellect क्या है? So, the correct option is A, permanence of nature, जिसका क्या है? Permanence है, जो कभी भी खत्म नहीं हो सकता, जैसे art है, religion है, philosophy है. So, these are the things which is of the permanence important. So, I think everything is clear. मैंने ये दो पोएम्स भी बहुत अच्छे से समझा दिया है और आज मैंने इसका एमसीक्यू भी डील कर दिया है. फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं. और इतना देर तक हमारे साथ बने रहने के लिए थैंक यू स्टूडेंट्स.